अज़मलान शैतानिम बसम इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि कपड़े को कैसे तैयार किया जाता है कपड़े को तैयार करने के लिए पहले तो हमें धागे की ज़रूरत होती है और धागा कहाँ से बनता है उसका थोड़ा सा प्रोसेस आपको बताऊंगा कि धागा कैसे तैयार होता है सबसे पहले तो कपास जो है उसका काटन ले कर टेक्सटाइल मिल में भेजा जाता है पहले इस रुई को ब्लोरूम में ले आते हैं उसमें उसकी मुकम्मल सफाई वगैरह होती है के बाद कार्डिंग मशीन जो है उसमें डाला जाता है इसको फिर ड्रॉ फ्रेम में लेके आते हैं उसके बाद जो है लैब में लेके आते हैं उसके बाद कॉम्बो उसके बाद फिनिशर ड्रॉप फ्रेम उसके बाद स्पीड फ्रेम उसके बाद रिंग फ्रेम उसके बाद लिंक कॉर्नर उसके बाद सीजर मशीन और आखिर में इसे पैक कर दिया जाता है और मिलों में भेज दिया जाता है कौन तैयार होने के बाद उसके बाद जो है इसे वार्पिंग के लिए लाया जाता है एक बाड़ा होता है उसके ऊपर जो है कोनों को चढ़ा के उसके धागों को पिरो के एक ताना भी बोलते हैं उसे वार्पिंग भी बोलते हैं लकड़ का ढोल होता है पहले उसके ऊपर चढ़ाया जाता है ये धागों को पहले तो ऊपर नीचे आधे धागे ऊपर आधे धागे नीचे जो है करके इसके अंदर सन डाली जाती है ताकि तरतीब सही रहे इसको सन डाल के ढोल के ऊपर जो है चढ़ा दिया जाता है झुटियों की शक्ल में इसको थोड़ा थोड़ा करके पूरा किया जाता है इसकी जो है चौड़ाई जो है पूरी की जाती है और ये ताना जब पूरा हो जाता है मुकम्मल हो जाता है इसकी लंबाई चौड़ाई जो है मुकम्मल कर ली जाती है तो उसके बाद जो दूसरा मरहला आता है इसको एक रूल होता है बीम जिसे बोलते हैं एक फिर बीम होता है बहुत बड़ा उसके ऊपर इसको जो है लपेट दिया जाता है तो इस धागे को इकट्ठे को जो है उसके ऊपर लपेट दिया जाता है जितना भी हो उसके ऊपर लपेट दिया जाता है ये धागा जब मुकम्मल लपेट दिया जाता है तो इसे बीम को उठा के पावर लूम होती है मशीनरी जिस पर कपड़ा बनता है उसके पीछे रख के जो पहले कपड़ा बुना होता है वो थोड़ा सा छोड़ दिया होता है ताकि इसको उसके साथ बांध के या इसको गिरा दे के जो है आगे चलाया जा सके फिर इस धागे को एक एक करके जो है इसको मरोड़ के एक दूसरे के साथ चिपकाया जाता है जिसे मरोड़ी भी बोलते हैं एक एक करके इस धागे को सारे को जितना भी धागा होता है पहले बुने हुए कपड़े के साथ चिपका दिया जाता है मरोड़ी लगा दी जाती है ये मरोड़ी लगी हुई है उसके बाद जो है पावर लूम की अगली साइड से इसे ऐसा ऐसा थोड़ा थोड़ा करके खींचा जाता है और ये सारा बरोड़ी वगैरह जो है जो लगी है चिपका हुआ धागा आगे आ जाता है तो फिर इस लूम को चला दिया जाता है कपड़ा बनना शुरू हो गया ये पिछली है पिछली साइड है कपड़े की ये है धागों ये ये के दरमियान से शटल होता है इसको गुजारा जाता है शटल के अंदर जो है बावन होती है इसके ऊपर धागा लपेटा होता है वो अंदर से गुजरता है तो ये इसको साथ मिला के जो है कपड़ा बना देती है और ये बावन का धागा अगर ख़त्म हो जाए या टूट जाए तो फिर उसकी जगह दूसरा धागा जो है दूसरी बावन जिसके धागा होता है वो चढ़ा के वो लगा के इसके अंदर फिर चला दिया जाता है तो जब बावन का धागा जब भी ख़त्म होता है तो मशीन खुद फिर उड़ जाती है फिर तो उसे तब्दील करके नया धागा डाल के दोबारा चला दिया जाता है इस तरह जो है कपड़ा बनता रहता है नीचे है ये रूली है इसे भी रूली कह सकते हैं बीम भी कह सकते हैं ये लकड़ की होती है ये लोहे की भी, भी होती है लकड़ की भी होती है इसमें कपड़ा जो है लिपता रहता है इसमें रोल बनता रहता है जैसे ही आपने उतारना हो कपड़े को तो फिर इसको जो है काट के उतार लिया जाता है तो पीछे थोड़ा सा कपड़ा बचाता है उसे दोबारा फिर उसी रूली के ऊपर चढ़ा दिया जाता है कि ये हमारा कपड़ा जो है अब बिल्कुल तैयार हो गया है और इसे फिर गुजाम में भेज दिया जाता है ये कपड़ा बिल्कुल तैयार है इसके ऊपर रंग होगा प्रेस किया जाएगा जो भी इसकी सेटिंग होगी इसकी चेक किया जा, जाता है हर तरह से इस पर रंग करना हो रंग कर दिया जाता है तो नाजरीन अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अच्छे अच्छे कमर्स करें इन ऐसी ही मज़ेदार वीडियो जो है हम आपको दिखाने के लिए लेके आते रहेंगे तो अब हमें इजाज़त दीजिए अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़